فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اولنا محمد اوسطنا محمد وكلنا محمد نبی دی حدیث تے بلند صلوات مالک الملک اللہ تو ان کی صدا محتاج نہ کرے سوائے غم مظلوم کربلا دے دنیا کا کوئی غم نصیب نہ ہوئے ہے اجازت کوئی گزارشات تھوڑے دوست کو آج دی مجلس پاک ہے بابا قیصر شاہ جی میرا اپنا دل ہے اج اس ہستی دے فضائل سناواں دنیا مصائب تا پڑھ دیے تے فضائل بہت گھٹ پڑھ دیے اس دے بابا عارف شاہ جی میرا دل ہے اج سرکار مسلم بن عقیل دے فضائل دی صدر سنا ایویں نہ قبلہ سرکار مسلم بن عقیل دے جی جی بسم اللہ جی اچھا جی انشاءاللہ اچھا جی راضی کرانگا اپنے بزرگ نو عزدار ہیں تو انہوں نے حکم ہے بھی شاہ جی خطبے تو بعد ایک دو بند پڑھا کرو تو انشاءاللہ کل تو نوکری کرے نوکر جو ہو جا سائیں مرشد نخرا کیڑی شاہدہ نوکر تے نخرا جوڑی نہیں بڑھدا نوکر حسین دے اے عزدار حسین دے تسی ساڈے نال سونے تے اسی تواڈے نال سونے دنیا چاچا سائیں مصائب دے رخ نال دے دیے حالانکہ سرکار مسلم بن عقیل دا بہت وڈا فضائل ہے سیدہ اس تو وڈا مسلم دا فضائل ہے ہی کوئی نہ محمد فرمائے میرا نائب کون بڑسی جڑا بستر تے سمے جی میں محمد دا نائب ہون واسطے محمد جیسا ہونا ضروری ہے اویں حسین دا نائب ہون واسطے حسین جیسا ہونا شاباش اللہ تعالی کسے دا محتاج نہ کرے بسم اللہ نائب جی بسم اللہ میں کوشش کریندا ہوں نا بھئی کوئی نویں بات ہوے کیونکہ خدا دے کلی علم دا وارث ہے ہی کوئی نہ او فقط علی ہے ٹوٹے پھوٹے لفظ کٹھے کر کے میری کوشش ہوندی ہے بھئی کوئی نویں رنگ وچ نویں چیز سنا کے بزرگوں کو دعا لوئیے بابا آصف شاہ جی ڈھیر سارے میرے مضمون ایسے ہیں جڑے میں تو آپ کو بھی سنے ارد گرد بھی سنے نا رویں رنگ وچ تو اے اس سال 11 ذی الحج کو تریڈے علی دے نال راجیاں بنگواں اتنے میں پڑھنا مرشد بانی دا میں فون ہے بھی مرشد مصائب دا ویسے جناب مسلم دا تسی پڑھنے اج فضائل بھی اساں سننے تو بخاری صاحب اے 11 ذی الحج کو صبح دی نماز پڑھ کے مصلے تے بہ کے باب الحوائج رزق دے وارث سرکار مسلم بن عقیل کولو جڑی میں خرائط پینی ہے اس وچ 2:17 سناونے سید مسلم حسین دا نائب بن کے ٹرے یعنی حسین دا نائب ہون واسطے دیکھنا پوسی بھی نائب آدے کے کوئن نائب شرطاں کیا ہونیا چاہیے نائب دا معیار دسائے کالی کملی والے کس ویلے چاچا سائیں اس ویلے رحمت اللہ العالمین دسائے جدہ بسترے تے سمنا تے ہر پاسوں موت ہی موت ہی رحمت اعلان کیتے بھئی کون نے جڑا مصطفیٰ دی سیج تے میرا نائب بن کے سمے اوندیاں رضاواں مل لے لوے کوٹ والے صدر ایک ہے چاچا سائیں جتنے بڈھڑیا بیٹھے ہو تمہید دی اے اوکھا کریندی ہے بندے نو جے اے سمجھ آ جاوے ملک صاحب اس تو بعد سرکار مسلم دے فضائل دے جم پوسن جویں تسی چاہندے ہو سید ایویں فضائل
मुहम्मद फरमाए कौन है जेड़ा मेरे बिस्तर ते सोमे। रसूल दे लफ्ज नान मुके भाई जान, ढेर सारे मक्का दे बंदे तैयारियां करके खुसे काटन पगा शगा ला के रसूल दे सामने आए। बंदियां दी तैयारी वेख के रसूल मुस्कुरा पे। रसूल फरमाए मैं ये तो नहीं आखे जो सारा मक्का नाल जुले, मैं ये फरमाए कौन है जेड़ा मेरा नायब बन के सोमे। मैं आखे मुस्लिम हुसैन दा नायब है। ये नायब दी शर्त दसन लगा, नायब दा मियार दसावन लगे बुखारी। रसूल फरमाए कौन है मेरा नायब बन के मेरे बिस्तर ते सुमे। रसूल फरमाए कौन है मेरा नायब बन के मेरी सेज ते सुमे। हुण जेंदा ए ईमान ते अकीदा है जो 40 साल बाद ऑपरेशन करा ते नबी बने, ओ को क्या पता जो मुहम्मद दी इज्जत क्या है। जो को मुहम्मद दी इज्जत दा पता कहीं, ओ को मुहम्मद दे नायब दा पता कहीं। बल्कि सार चो ते मेरे पास देखो, जे को ओ नबी दी हदीस याद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुन तो आदम बैनल माए वती नजा आदम, मिट्टी दे पानी दे दरमियान च ना असा मदीने वाले सैयद हासे। उंदे ईमान दे अकीदे मुताबिक हर बंदा चाचू जी मुहम्मद दा नायब बनण दा हक नहीं रखदा। वीर मुहम्मद दा नायब सैयद ओ बने जेड़ा सूरत च मुहम्मद जिया, सीरत च मुहम्मद जिया, ज़ोहद च मुस्तफा जैसा, किरदार च मुस्तफा जैसा, शराफत च मुस्तफा लगे, टुरे तो मुहम्मद लगे, बोले तो मुहम्मद लगे, खावे तो मुहम्मद लगे, पीवे तो मुहम्मद लगे। मैं तो नायब दा मियार खड़ा सुड़ेंदा, मर्जी तेरी अपनी, हर बंदे दे अकीदे मुताबिक भाई जान गल करे ना गणा। ये तो नायब दा मियार है ना। सर चाह तो मेरे पास देख, टुरे तो मुहम्मद लगे, बोले तो मुहम्मद लगे, खावे तो मुहम्मद लगे, समे तो मुहम्मद लगे, कहीं को महफिले च साड़ के नाल बिलावे ता मुहम्मद लगे, कहीं को धक्के मारते कट छोड़े ता मुहम्मद लगे। 1700 बंदा आए नायब चेक कर, हर बंदा मुहम्मद दा जान नशीन बन ही नहीं सकता, हर बंदा कमली वाले दा नायब हो ही नहीं सकता। क्योंकि नबी दा नायब होने वास्ते नबी होना तो जरूरी नहीं, लेकिन नबी जैसा होना जरूरी है। मासूम दा नायब भी मासूम होते, मासूम दा नायब गैर मासूम नहीं बन सकता, क्योंकि मासूम वाले जिम्मेवारियां उस सर ते लमड़ियां होंदियां। मैं रिवायतें जिवें पढ़े कोट वाले जो 1700 बंदा नबी दा नायब ते जानशीन बन के बिस्तरे ते सुमन वास्ते आए। मुहम्मद बंदे दे तैयारियां वेख के वे फरमे दे ना, अकल दा इलाज करो। ये मुस्तफा दा बिस्तर है, ये शराफत दा बिस्तर है, ये गैरत दा बिस्तर है, ये ज़ोहद ते तकवे दा बिस्तर है, ये अदालत दा बिस्तर। नबी पे फरमे दे, अगर कोई कूड़ा मेरे बिस्तर ते सुता अल्लाह दे तरफो भा लग सी ते फड़े ते मर वे सी। इवें बुखारी किताबें च पढ़े भी एक अली खड़ा रह गए ते बाकी वाले भज गए हयात। हुण नायब दा मियार चेक करने कहीं पूछा हाई मौलवी कोलो, जो ये जो 1700 बंदे तक सैयद सुमन वास्ते आए, सुता एक आली, ये बाकी आले क्यों नहीं सुते? पता ही वे बाकी आले क्यों नहीं सुते? बाकी आले कोट आले इस वास्ते नहीं सुते जो बिस्तरा पाखा बंदे पलीत आना। शाबाश शाबाश शाबाश, बिस्मिल्लाह सैयद, बिस्मिल्लाह सैयद, शाबाश। अली सजाद मेरा बेटा तो फरमाना बिस्मिल्लाह सारे जवाब यार, बिस्मिल्लाह चाचा, बिस्मिल्लाह अली, शाबाश चाचा, शाबाश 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 शाबाश, सारे बोले आए। हाँ भाई लोत पांदा पे जी, नायब दा मियार है, ये नहीं भी हर बंदा नायब दा मियार है। बाकी जमाने जिवें मियार रखे ओ सन आंदा कोई नहीं, जिवें जमाने नायब दा मियार रखे ओ सन नहीं आंदा। किताबें अज ही वाजवान के देखो लिखा पे, यजीद फासिका, यजीद शराबिया, यजीद जानिया, यजीद बे नमाज आ, रोज़े नहीं रखदा, अल्लाह दी लानत होवे। लोग लिखदे न राजी अल्लाह, लोग लिखदे न मुर्शिद बे नमाज है। मलक साहब बहुत वड़ी गल, इमरान जी बिस्मिल्लाह, इमरान बुखारी बहुत वड़ी गल कर लगे, जे सिरां दे उत्तों लंघ जावे तो तुहाडा अपना मिजाज जे समझ च आवे जाए, हो सकदे इस तू अगे मैनूं फजाइल पाउण दी जरूरत ही ना पवे। साहिबे किताब लिखदे न भी बे नमाज आ, शराबी, एक एक सिफत गिड़ा नहीं सकता। साहिबे किताब लिखते हैं ए ए ए ए उंदे च नुक्स हैं। बंदे को लिखते हैं राजी अल्लाह। मुर्शिद जैन बंदे यजीद को राजी अल्लाह लिखे ना, मैं उस बंदे दा सलाम करेंदा। चलो होर कोई नहीं, यजीद को राजी अल्लाह आके राजी अल्लाह दी औकात दस छोड़ी है।
शाबाश शाबाश। हाँ हाँ ये सिफता लिख के ना राजी अल्लाह की औकात जाहिर कर छोड़िए। हम नाराज ना थी वे जेड़े बंदे राजी अल्लाह की तारीफ की थी वत यजीज तू गिन के आखिरी राजी अल्लाह तक सारे को सोचना तो पोसी ना सान चाह तो मेरे पास एक नबी का नायब होने वास्ते ये शर्त है जो उवें हो जिमें नबी है। हुसैन का नायब बन के मुस्लिम टुरे कूफे वाले पासे हुसैन का नायब होने वास्ते शर्त है कोट वाले। मजमून सारे दिलचस्प होते हैं लेकिन तुसा जाकरा नूं कदे ज़हमत नहीं दी इन्हां पासे टुरन की। हुसैन का नायब होने वास्ते शर्त है हुसैन तो ना हो अरशद लेकिन हुसैन जैसा होवे। इलम च वेखो तो हुसैन नज़र आवे, जोहद वेखो तो हुसैन, शराफत वेखो तो हुसैन, अदालत वेखो तो हुसैन, गैरत वेखो तो हुसैन, बहादरी वेखो तो हुसैन, तकवे वेखो तो हुसैन। मैं पहली मजलिस एक गल की थी बाबा कैसर शाह जी भाई गल उदी है लेकिन हर बंदा अपने अपने जरफ के अकीदे मुताबिक वसूल करें दे। सत्तर सरकार मुस्लिम की फजीलत की पहली लेकिन हर बंदा अपने अकीदे के मियार मुताबिक वसूल करे। जितने बुढ़े बैठो साहिब किताब लिखते हुसैन का नायब बन के जा नशीन बन के मुस्लिम बिन अकील बाबुल हवैज टूरे कूफे आले पासे मसायब नहीं फजैन की सत्तर रुपया पढ़दा। अली सजाद सरकार मुस्लिम के घोड़े पहला कदम रखे कूफा जमीन ते हुण काबू थी गया ते जुमला सुनिया ते लुत्फ लवे मुस्लिम को क्योंकि दुनिया में साहिब दी नजर दे दी मैं फजल सुनावा लगा। सैयदादा पहला कदम हुसैन दे वकील दा आए कूफे दी धरती ते। साहिब किताब हर बंदा अकीदे मुताबिक गल सुने साहिब किताब लिख दे एक दो बंदे नहीं 15,000 बंदे नंगे पैर वन के मुस्लिम दे नहीं मुस्लिम दे घोड़े दे सो बचूंगे ना। गल तो ही आई बिस्मिल्लाह फिर शाबाश शाबाश शाबाश। जरा मुस्लिम बिन अकील दे फजाइल दे बोल सकते जन मुस्लिम बिन अकील ताकत नहीं थी जो मेरी इज्जत वो बंदा खुश होके बोले 15,000 बंदा बुखारी मुस्लिम दे नहीं मुस्लिम दे नहीं वत सुनो 15,000 बंदा मुस्लिम दे नहीं मुर्शदादा मुस्लिम दे घोड़े दे सोंब चूमे। चलो जे बर्दाश्त करन दी ताकत रखें दे और रिवायत इत्थे नहीं मुकदी इस तू अगे भी है सरकार है मुस्लिम दे घोड़े दा सोंब नहीं चूमया कुछ बंदा वन के और रकाबा चूमिया जिन्हों समझ आवे वह बंदा बोले। बात औखी है मजमून ही हो जी जरा अक्सर पढ़ींदा कोई नहीं मिंबर ते कुछ बंदा वन के घोड़े दी रकाबा चूमिया कुछ बंदा वन के मुस्लिम दे घोड़े दी दुम चूमी है। अकीदा है ना सैयद अकीदा है ना 15,000 बंदे का इज्तमा देख के हुसैन दे वकील इत घोड़े ते बह के सरकार मुस्लिम बिन अकील फसी अरबी एक तवील खुतबा पढ़े। वह खुतबे का पहला लफ्ज है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कैसर शाह जी इमरान शाह कहते चबाए हुए टुकड़े बयान नहीं करें खड़ा है मुस्लिम की खरैत सुने दड़े हजाते हुए ये कहती कैसर नहीं जी तू मूँह जाती है बेटे मेरी अपनी मेहनत मुस्लिम की खरैत है। सरकार मुस्लिम बिन अकील घोड़े से चढ़ के मुर्शदी खुतबे के पहले लफ्ज से मैं पूरे पिंडाले चो बंदा देख सौ जवान बहादुर केड़ा जेड़ा आया बैठे तो मुस्लिम की इज्जत नहीं बोले सर चाह तो मेरे पास देख बंदे भाई तो गल्ला कर छोड़े तेरी सारी हकीकत क्या है जितना तू तो मैं आंदे हैं हकीकत क्या है। सैयद एक गल आ गई चलो गल पचदी नहीं तो गल पचावना ही कोई नहीं चाहता। बाहर चौक पर जेडे सियाने बंदे बैठे हो कुत्ता मरा पिया हो बंदा कुत्ते हाथ लावे सारे इलमी बंदे बैठे हो शरीयत क्या आदि है शरीयत आदि है भी हाथ दो गल खत्म। कुत्ता मरा पे हाथ नाल चाह तो सट छोड़ी शरीयत आदि फकत हाथ पाक कर पूरा पाक होने की जरूरत नहीं क्योंकि कुत्ते को चाहती हाथ पाक कर। मैं किवें समझावा जमाने को मकाम सदात कुत्ता मरा पे हाथ नाल चाह के सटी हाथ पाक कर मुल्ला मोया पे हाथ लई तो पूरा पाक थी पलीता दा पलीता तू मरा पियों में जिथा तू जमे जा पलीत जमावण आली पलीत दई पलीत माँ पलीत तू पलीत जिथा तू जमे वो मिट्टी पलीत जिथा तू जमे मिट्टी पलीत हजाती होगी कुत्ता मोया पे हाथ लो ते हाथ दो मुला मोया पे हाथ लो ते हाथ नहीं पूरा दो पलीता दा पलीता मुकाबले हूँ अली नल करे ने जेड़ा आए ते कैनात की गर्दन झुकाई गई है काबे की इज्जत बधाई गई है। शाबाश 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 अली सजाद शाबाश हैदरी।
तवज्जो भाई, सरकार मुस्लिम बिन अकील दे खुतबे दे लाव देन। बिस्मिल्लाह, सरकार मुस्लिम बिन अकील फरमाए, लख हमद उस मालिक दी जिस सन खालक किते तुहानू पैदा किते, जिस सन खालक किते तुहानू पैदा किते। इथा ही मुस्लिम फरमाए, क्या बात है मेरे आका अली दी जिंदी मिसल अल्लाह कायनात च बड़ाई कोई नहीं। अच्छा रिवायत अगी ते पढ़ा, सरकार मुस्लिम बिन अकील घोड़े च बह के 15,000 बंदे ते सवड़े हो खुतबा दी ते एक बंदा बोल पे हो के जी समझ नहीं आती। ए नबी भी जिथे हो अली दी तारीफ करें दा, तुसा ही जिथे होंदे हो सारे अली दी तारीफ करें दे हो। जड़ा बंदा इतराज कीते सरकार मुस्लिम ही में भई जानी ते पासे देख के में इशारा करके जेड़ी गल कीती है, जुमला बड़ा प्यारा है जे तवज्जो च बैठे हो। सरकार फरमाए, खबरदार खामोश हो जा। मुस्लिम बिन अकील फरमाए दे, अगर हलाल जाते होते तो यूं ना कहते। आहा आहा, जियो हलालियो, जियो हलालियो। सरकार मुस्लिम बिन अकील दी आंखें चाक पा के पे फरमान, तुम उस अली के बारे में शक करते हो जिसने अपनी जान की परवाह किए बगैर मोहम्मद के बिस्तर पे नींद की, अल्लाह से रजाएं खरीद ली। अगे सरकार गल, सरकार उस अली के बारे में सोचते हो जो शबे मेराज अल्लाह के लहजे में मुस्तफ़ा से गुफ्तगू करता रहा। ढेर सारा तवील खुतबा पढ़े सरकार मुस्लिम बिन अकील, तवील खुतबा पढ़े। खुतबा पढ़ने तो बाद सरकार मुस्लिम बिन अकील सरकार मुख्तार सखवी दे घर आने सिला के लिए, मुख्तार सखवी दे घर आके सरकार मुस्लिम बिन अकील कयाम कीते। साहिब किताब लिखते जना मुस्लिम बिन अकील कूफे जाए, सैयद नोमान बिन बशीर उस वेले कूफे दा गवर्नर रहा, हाकिम आ कूफे दी सरदारी उंदे कोल ही सरदार ही। बंदे वन के डसाए भाई 15,000 बंदे भाज के नंगे पैर वन के मुस्लिम दे घोड़े दे सोंब चूमन, मुस्लिम दे घोड़े दियां रकाबां चुमियन, मुस्लिम दे घोड़े दी तुम चुमिए। नुमान बिन बशीर नो आग लगी हो वहां पे हाके ममाई हो वहां ते 15,000 बंदा वन के मुस्लिम दी तजीम करे ते कड़े 200 बंदा मेरी तजीम वास्ते ते नहीं उठा हयाती होवे। ई ना मुराद दे अंदर जड़ी सदात दी नफरत ही ना हो, आग परवाज चढ़ी है, आग भड़की है। सरहोन नाम एक वजीर नो साड़ किया दे, यार हो रहा मेरे कोल बैठो, कोल बैठे दे यार बड़ा परेशान आ। सुबह दा बंदे ने साहिब मुस्लिम बिन अकील दी 15,000 बंदे वन के इज्जत की थी, ओ आदे मैं चाहंदा वे खलीफा मैं आ गवर्नर मायां ते बंदे मुस्लिम बिन अकील नो पे झुक दे। मैं चांदा जी में बंदे आए च मुस्लिम बिन अकील दी इज्जत बनी है, इमे बंदे आए च नऊजो बिल्ला मुस्लिम बिन अकील दी बेइज्जती हो जावे, मुस्लिम बिन अकील दी बेइज्जती हो जावे। ओ अदे मैं मशवरा देना, अमल करना तेरा काम है। जीवे बंदे आए च अल्लाह इज्जत वधाइए, ओ बंदे आए च इज्जत घट वे सी। सारे चावे ते मेरे पास लिखिया कितना लुत्फ है, मुस्लिम बिन अकील दी तारीफ सुन सकदे हो। मैनु पता कोई नहीं, हर बंदा अकीदे मुताबिक वसूल करे सी। ओ अदे क्या करां, ओ अदे इंज कर 700 कुर्सी कुर्सी ते बंदियां को पैसे दे के मुल खरीद करके बिलाज छोड़ दरवाज़ दे दे सामने लटका दे पर्दा ना खड़ा दे एक सिपाही। मुस्लिम बिन अकील को दे दावत, यहूदी आलम सदा ईसाई आलम सदा, क्योंकि मुस्लिम बिन अकील नल करे सु इल्मी गुफ्तगु। चलो मुसलमानों दे फजाइल दे सवाल दा जवाब दा दे सी मुस्लिम बिन अकील, लेकिन यहूदियां ते ईसाइयां दे अकीदे ते उन्हां दे फिक्का दे बारे मुस्लिम बिन अकील। मैं पहले एक गल कीती है, हुसैन दा नायब होण वास्ते शर्त जो हुसैन जितना इल्म रखदा होवे। आ दिन जेड़े वेले मुस्लिम नूं यहूदी पुछन जवाब कोई ना सी, उस वेले के प्यादे ना कोई मुस्लिम बिन अकील दे सलाम दा जवाब देवे, ना कोई मुस्लिम वास्ते कुर्सी छोड़े। पढ़दा त्रीजी दफा फजल पिया मिंबर ते, लेकिन बाबा आसिफ शाह जी पुत्र बन के आया, जाकिर बन के आया नहीं। जितने आजादार है बैठे, कहीं दा बिरा कहीं दा पुत्र, कहीं सेंगा कहीं दा बिरा कहीं दा पुत्र, जे गल समझ चावे वत कंजूसी करो ते मुस्लिम बिन अकील जाने ते तुसी जानो या ते मेरा कोई वास्ता नहीं। सिपाही उठाए जी ता मुस्लिम बिन अकील मुख्तार सफी दे घर च बैठा है, सा के दावत ना मानी ते सरकार मुस्लिम बिन अकील गीते मुस्कुरा। फिर सरकार पे फरमान, तू जुल ते मैं आंदा पिया, तू चल ते मैं आंदा पिया, तू पहुंच ते मैं पहुंच वेंदा। ए आ के बह के सरकार मुस्लिम बिन अकील टुरना शुरू कीता। बाबा आसिफ शाह जी जुमला नहीं पढ़न लगा, या ते मवालियां दे अकीदे पढ़न लगा, मजलिस च बंदे नहीं उसां दे अकीदे बोल दे। सरकार मुस्लिम बिन अकील टुरना शुरू कीता, इस इलाके वाले अकील दा पिसर
टुरना शुरू किया भाई अली का भतरीजा टुरना शुरू किया इस इलाके काबे का काबा टुरना शुरू किया सैदा की इज्जत टुरना शुरू किया हुसैन के वकील टुरना शुरू किया इस इलाके जन्नत वंडाला टुरना शुरू किया मुस्लिम बिन अकील सत कदम वा परदे तो दूर या मुस्लिम बिन अकील तू भी बाबुल हवाए जे जिवें मैं बुखारी को खरायत नहीं थी सत्तर रूह समझावा तो जवान कदर चा करें तो हक अदा हो गया सैयदादा सत कदम दरवाजे तू परदे तू दूर आ सरकार मुस्लिम बिन अकील नौमान का प्रोग्राम हा ना कोई मुस्लिम की तजीम वास्ते उठे ना कोई सलाम का जवाब देवे ना कोई परदा चाहे सामने लई बैठा वड्डी कुर्सी ई लांती का प्रोग्राम हा जड़े वेले मुस्लिम आसी झुकसी ते परदा चेसी सामने कुर्सी ते बैठो समाए मैं आखसा तेरी जद अमजद का फरमान है अस अल्लाह के अलावा कहीं दे अगू ना झुकदे ना झुकण वाले आज किवें झुक गए हुण जुमला सुनी जिस जिस जुबान ते अली वली अल्लाह दी मोहर लगी हो गए कोटाले जिंदगी का पता कोई नहीं हार मजलिस नु आखरी समझो ते कदर की करो सत कदम भाई जान अकील दा चन भाई जान परदे तू दूर हा या आवाज कुदरत ये हवा जी खालक जल्दी कर परदा चा ते मुस्लिम दी इज्जत कर शाबाश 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 भी रहो क्या बात है बुखारी मैं तो समझा शायद उतू लग गई है गल अली सजाद क्या बात है जिंदगी हो भी रोन जिंदगी हो भी सलाम है बुखारी दा उस हाथ बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला भी रोन बोली हैदरी अली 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 बाबा मोहसिन शाह जी तुसा अखी नाल वेख आयो जड़े दबार बैठे लुत्फ लवड़ा मिंबर दी कसम सत कदम मुस्लिम बिन अकील इस परदे तो दूरा आवाज कुदरती हवा जी खालिक जल्दी कर परदा चाहते मुस्लिम बिन अकील दी इज्जत वधा हवा परदा चाहते गल पहली याद है ना नौमान आख्या ना कोई कुर्सी छोड़े मलिक जी ना कोई सलाम दा जवाब देवे सरकार है मुस्लिम बिन अकील टुरन साहिब किताब लिखते एक कदम अंदर आ एक कदम बाहर आ एक कदम अंदर आ एक कदम बाहर आ कैसर शाह जी मुस्लिम की खराइत तो पता लग गई इस जुमले दे एक कदम अंदर आ एक कदम बाहर आ हुसैन दे वकील बन के सलाम किते साहिब किताब लिखते 700 बंदे बेसाख्ता कुर्सियां ही छोड़न ते तदीम वास्ते झुक गए शाबाश वीरों क्या बात है चाचा क्या बात है कर छोड़ दुआ पुत्र दे हाके मुसाफिर सैयदा तेरा नौकर हाँ चाचा कर छोड़ दुआ पुत्र दे हाके कर छोड़ दुआ पुत्र दे हाके मतलब जी लुत्फ गिंदे बैठे हो सरकार मुस्लिम की इज्जत की तारीफ की सदर सुन के लुत्फ आंदा पिया ना अली सजाद मेरा बेटा पूरी तवज्जो बुखारी इंशाल्लाह तुहाडे हुक्म दी तमील रुदाना हो सी जो दी जाड़े फजाइल पढ़सा तुहाडी नौकरी भी जैसा नौकर जोयो लेकिन ए सत्तर सुनो इस तो बाद हुक्म दी तमील भी करे सा सरकार मुस्लिम एक कदम दरबार दे अंदर रखे एक कदम बाहर सरकार सलाम कीते 700 बंदा में बेसाख्ता कुर्सियां तो उठे सलाम दा जवाब दिते ने तजीम ठोक गए मजमे सारे बंदे इको जे नहीं होंगे नौमान आख्या ना कोई बंदा मुस्लिम दे सवाल सलाम दा जवाब देवे ना कोई बंदा मुस्लिम वास्ते कुर्सी छोड़े एक बंदा बेटा बुखारी साहब 18 साल दा यंग जल्दी दे नाल उठे साहिबे किताब लिखते जिन शक होए किताब मैं भी कैसा इवें आए पिया उठा अरशद बचड़ा जिथा भाई जान नौमान बैठा इशारा करना तो समझना तेरा कम है इशारा मेरा कम है इंज हाथ रख के पिया दे चगल जमाने दे झूठे नायब होवन दा हक ही कोई नहीं झूठे नु मुसलमाने दा खलीफा बनण दा हक ही कोई नहीं तेनू किस अख्तियार दिते होए झूठा तू झूठ बोल के मुसलमाना दा खलीफा बड़ा बैठा है ओ नमान आदे मैं केड़ा झूठ बोलया ओदे अकल दा इलाज करता है सन आप नहीं आख्या ना कोई बंदा मुस्लिम दे सलाम दा जवाब देवे ना कोई बंदा मुस्लिम वास्ते कुर्सी छोड़े छाला गल मैं समझा लवा जवाना ना कोई बंदा मुस्लिम दे सलाम दा जवाब देवे ना कोई बंदा हुसैन दे सफीर वास्ते कुर्सी छोड़े नुमान आदे ते मैं कोई गल्ला था कि मैं आख्या था ठीक है जो मुस्लिम आंदा पे दरबार च ना कोई सलाम दा जवाब देवे ना कोई कुर्सी छोड़े उस वेले गिरवान नु झंझोड़ के पिया दे बंदे दा पुत्र बन अखा दा ऑपरेशन करा अन्ना हो गया दरबार दे मेन बूहे ते अखा खोल के वेखा ए मुस्लिम थोड़ा ए ता मदीने वाला मुहम्मद आ गया किथे टूर गए जियो मुस्लिम का फजाइल सुना ले अल्लाह इस तरह देवे जी नौकर आ वीर तू बोल बोल
बंदा एक बैठे थे अमानत बड़ा बैठे जेड़ा बंदा आज घरों निकल दिया मोहसिन शाह जी आके बारगाह दे मेन बूहे ते हाथ रखे जो आज इमरान बुखारी देवारी नहीं बोलना बंदा ना बोले ते अली जुन वली जुल्ला पढ़ने का फायदा के लिया अली नू मन के बंदा एक जींदे बंदे नू ना बुलावे ते अली नू मनन दा फायदा वो इनादा ना लइए ते पत्थर सोना बन जाते ने ते इत्थे बैठा होया बंदा ना बोले वत नजफ इमरान शाह लमण च आ गया अकीदे आले बोलो भाई जन जेड़े वेले उस आके ना मुस्लिम पिया दे आते बकवास बंद कर अक्का खोल के वेखा ए मुस्लिम थोड़ा है ता लजपाल मुहम्मद आ गया शाबाश करो वसूल ते 17 तुहाडे वास्ते मातमिया वास्ते ए मुस्लिम थोड़ा है जी नौकरा बाबा नौकरा मैं तो आके भी ये मजमून पढ़ीदा कोई नहीं आउट ऑफ भाई जन जाकरी मजमून है मुस्लिम में नकील दा फजाइल शायद बंदे ना बोलन ते मजलिस खाली चली जावे लेकिन तुसा हक नहीं रखिया मेरा दिल जेड़े अगला दूतरे 17 की दी गणा ओ सुनामत दुआ लमा जवाना बोलो मुस्लिम बिन अकील आके कुर्सी ते बैठ गेल ए लानती सजरे दे वत खबेड़े दे ए रुसवा थे रुसवा मुस्लिम को करना चांदा थी आप गे हुन बिया तवासी ना लगा कोई नहीं जल्दी दे नाल यहूदी आलम को दे छेदी कर जा मुस्लिम नाल मुनाजरा कर ते आदे गल सुन सवाल ए पूछने नहीं जो मुस्लिम नु जवाब ना आवे मैं पहले लफ्ज जाके ना भी हुसैन दा नए भवन दा उको हक के जेड़ा हुसैन ता ना होवे हुसैन जितना इल्म रखदा होवे ए आदे वन सवाल ओ पूछ जो मुस्लिम नु जवाब ना आवे साहिब किताब लिख दे यहूदियां दा पादरी आलम अगी ते वधे मुस्लिम बिन अकील दे सामने आए ई मुस्लिम दा जाहो जलाल डिठे ई मुस्लिम दा चेहरा डिठे हुसैन दे वकील दा रूप डिठे हुसैन दे वकील दा रूप ते चेहरे दी शख्सियत इतनी आई सैयद एक भाई रिवायत पढ़ जा साहिब किताब लिखते सरकार मुस्लिम दी हैबत इतनी आई आमने सामने तो दूर दी गल है मुस्लिम दे कंधे वेखे ना ते बंदे दे हाथ च डर के तलवार ढह पौंदी इतनी हैबत आई इतनी हैबत मैं किताब लिखा सकदा इत्थे खलोतिया मिंबर ते लिखा सकदा दावे नाल प्यादा जनू शक होवे बोले मैं किताब मंगे ना इतनी हैबत आई हुसैन दे वकील दी बंदे कंड पिछू खड़ के दे देन सैयद हाथ कंब वेंदा तलवार ढह पौंदी भज वेंदे आन हुसैन दा वकील भेजन सर चवना मेरे पास देखना इवें डिठे यहूदी आलम दा पिता पानी थी गए तो इवें पिछी ते भजे साहिब किताब लिखते सत कदम में पिछा ते भजे मुस्लिम बिन अकील इवें टुर ते उठी ते इंदे सामने वल सरकार पे फरमान हाँ भी किन भजा वेंदे वीरों दुआ फरमाओ मैं चाहना भी गल थोड़ी सही भी निकल जाए तुम बड़ी दात दी है गल थोड़े पल्ले भी पे वजे चाचा मलिक दुआ फरमाए सो सरकार है मुस्लिम बिन अकील फरमाए हाँ किन भजा वेंदे आदे जी आया तो थोड़े नाल मुनाजरा कराना लेकिन हुण मुनाजरा नहीं करदा हुसैन दे सफीर पूछे क्यों नहीं करदा आदे जी मुनाजरा इस वास्ते नहीं करदा बाबा जी लुत्फ आंदा पे मुस्लिम बिन अकील दी इज्जत सुन के आदे इस वास्ते मुनाजरा नहीं करदा जो मुनाजरा करण वास्ते दुहाएं आलमे दी जुबान दा एक होना जरूरी है मेरी जबान अबरानी है थोड़ी अरबी है मेरी अबरानी है थोड़ी अरबी है गल ई है जे समझ च आ गई ते जम कोसी मुस्लिम बिन अकील दी इज्जत आ साडी जबान अबरानी है ते थोड़ी अली सजाद अरबी है बंदा क्या दे जी तुहानू अबरानी दा इल्म कोई नहीं सान अरबी दा इल्म कोई नहीं तुहानू अबरानी दा पता कोई नहीं आखरी बंदे तक जेंदा हाथ ते हाथ उच्चे होवे मैं बंदे निकले सा विचो अकीदे आले केड़े बैठे हो ते वायरस आले केड़े बैठे हो सर चौंद में जेनू वायरस होया एंटी वायरस इच स्कैन करे सा विलायत अली दा एंटी वायरस नवा वर्जन आ गया इस इलाके आले सैयद यो जिया कोई वायरस है कोई ना जेड़ा डिलीट ना होंदा होवे हयात होवे वायरस डिलीट हो सकदे दसाया मुहम्मद ते करना मैं हयात होवे मुहम्मद दसाए जिथा अली मोहब्बत का वायरस होवे बंदे अली नु ना मनेंदे होवे अली को चंगा ना समझदे होवे नबी फरमाए उठे मजमे च खलो के बन के आखाए चा कुंडा नारे फल मुनाफिकीना पे भोग दे अली यो बने अभी तालब सर चा के मेरे पास देख सरकार मुस्लिम फरमाए हां भाई क्यों नहीं मुनाजरा करेंदा बंदा दे जी तुहाडी ते मेरी जुबान इक गई नहीं तुहाडी अरबी है मेरी अफरानी है तुहाडी अरबी है मेरी अफरानी है तुहानू अफरानी दा पता कोई नहीं मैनू अरबी का पता कोई नहीं हुसैन दा वकील इंदे मुंह ते हाथ रख के पिया दे जहालत नु अपने तई रख कर सबनी बिस्मिल्लाह ना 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 आए काफी बैठे हो जेंदे अंदर पिता ते फेफड़ा अली रखे जेंदा फेफड़ा साथ रहने बोला वेंदे फेफड़े ते दर्द ओ बंदा बोले सर चाते मेरे पास एक मुर्शिद फेफड़ा साथ देवे ते बंदा बोले ते तुसी डॉक्टर हो ते गल फकत तुहाडी खातिर जेड़े पढ़े लिखे बंदे आए बैठे हो फेफड़ा है ते बोले दे फेफड़ा कोई नहीं ते नहीं बोल सकदा एक शारक ती चिड़िए फेफड़े हैं
सैयद 5 फुट से बैठी हो, 10 फुट से, 20 फुट से, 50 फुट से खंभे उत्ते बैठे हो, उत्तू बह के चू चू कर दिए, तुम सुन लेंगे हो। मैंने पता है एक शाह रखती चीड़ी है, तुम डॉक्टर हो तस्दीक फरमाए, एक शाह रखती चीड़ी है, फेफड़े हैं बोल दिए तो आवाज पहुँचा दिए। चाचा बुजुर्ग 7 किलो की सगो है, तुसा समझते नहीं हे सरैकी का जुमला, असी गोवा दिया तुम सगोवा दो। 7 किलो की मलिक साहब सगो है, फेफड़े कहनी छू छू करें दिए तो बोल नहीं सकती। मुस्लिम बिन अकील की इज्जत का जुमला आके देखना चाहना, केंद्र अंदर फेफड़ा है केंद्र फेफड़ा खाई नहीं, जेड़ा बोलिया समझसा फेफड़ा, जेड़ा नहीं बोलिया समझसा उस बंदे का फेफड़ा कोई नहीं आया। सर चाहते मेरे पास रख, मुस्लिम पूछे हाँ भाई क्यों नहीं मुनाजरा करेंदा, जी तो अफरानी का पता कोई नहीं, सन अरबी का पता कोई नहीं, इस वास्ते मुनाजरा नहीं करेंदा। मुस्लिम की आवाज आती है जहाला तू अपने तई रख। हुसैन का वकील 700 कुशाम आले पास वेख के मुस्कुरा के बेखौफ होके कला मुस्लिम फरमें दे हाँ भाई ये दसा है जी अफरानी रख बैतुल मुकद्दस लै जा मूसा नु, मूसा को कसम चवा के पूछा आलमे अरवाच मूसा को अबरानी जबान सिखाव आला मेरा चाचा अली ना। अली हक नहीं सदा होवे, शाबाश सारे बोलो दुआ फरमाओ ना भाई वादी रब ना हाय दारी बिस्मिल्लाह। चलो बात आ गई, अमजद शाह जी दुआ फरमावना पुत्र दे हक जाकिर बन के हो या ही नहीं हाजिर, पुत्र बन के हाजिर मैं नौकर हर्षिया सुनीदा। सरकार मुस्लिम दी आवाज दी जा पूछा मूसा को लो आलम अरवाज तेरे नबी मूसा नु अबरानी जबान सिखावण वाला मेरा चाचा अली ना, याद मेरा चाचा अली ना। सैयद पीछी ते हटे वला नुमान ईसाई आलम नु वेख के ए ता भेड़ा ना मुराद नहीं जित सका, जा तू जा। त्रै मुनाजरे होन सरकार मुस्लिम बिन अकील दे नुमान दे दरबार, एक यहूदी आलम नाल, एक ईसाई आलम नाल, एक मुसलमान आलम नाल। यहूदियां आले ते ईसाईयां आले मुनाजरे जितना लुत्फ मैनू नहीं आता जितना मुसलमान नाल जिहड़ी गुफ्तगू होई उहदे ते लुत्फ आंदे। सर चावी ते मेरे पास लेके टुरदा होया बंदा सामने आ खड़े, ई पुछे यबना रसूलिल्लाह ए दसो ईसा दे मुतालिक क्या अकीदा रखदे हो। सरकार दी आवाज मेरे साहिब किताब साहिब शरीयत बतूल दा पुत्र खुद सच्चा ते बस हयाती होए, जदन नबी भाई जी आ गल कीती है ना उस वेले ईसाई दे बस सरकार पे फरमांदन बस सरकार हुण पुछे मुस्लिम बिन अकील दे बाद में दे सब तू क्या समझदा ईसा को दो अकीदे दी साया दे, हिक्का दिन खुदा दूजा दिन खुदा दा पुत्र, हिक्का दिन खुदा दूजा दिन खुदा दा पुत्र। सरकार मुस्लिम बिन अकील पूछे ईसा नु तू क्या समझदे, आदे जी मैं ता ईसा नु रब समझदा, जदा हो सके ना मैं रब समझदा, जाकरी फतकण दा ना नहीं जाकरी इज्जत दा ना है, जेड़ा इज्जत वाली जाकरी दे लोथ गिनन वास्ते बैठे। सरकार पे फरमांदे ईसा नु रब समझदे, जी रब समझदा। सरकार प्रसंजा अकल दा इलाज कर, ईसा खुदा है जी खुदा है। मुस्लिम दी आवाज पेंदी ओ ईसा ता नमाज नहीं पढ़दा, ईसा ता रोजे नहीं रखदा, ईसा ता नमाज नहीं पढ़दा, ईसा ता रोजे नहीं रखदा। जेड़ा बोलन वास्ते आ बैठे उस वेले अंजील चा के बुखारी सार ते चा रखे स आदे मैनू ए अंजील दी कसम है, ईसा नमाज नहीं पढ़दा ते रोजे ही रखदा, ईसा नमाज नहीं पढ़दा ते रोजे ही रखदा। हुसैन दा वकील कुर्सी तो लथा है नुमान दे पासे वेख के मुस्लिम मुस्कुरा के गल ते हल हो गई है, जड्डा हई रब वत पढ़दा कहदिया। शाबाश भाई शाबाश भाई शाबाश भाई शाबाश भाई बिस्मिल्लाह खुद बिस्मिल्लाह हैदरी शाबाश भाई हैदरी। सैयद हो जावे हुक्म दी तमील, सरकार पे हो जावे हुक्म दी तमील। सरकार पे जड़ा हाई रब वत पढ़दा कहंदी हा हयात, किसे दी जुरत नहीं मदीने वाले दी इज्जत का मुहाफिज अल्लाह ते कोई मदीने वाले दी इज्जत ते उते आंच भी आ जावे। सर चाहते मेरे पास एक जमाने नु मकाम अली और औलाद अली दे मकाम दा पता ही कोई नहीं। इससे वास्ते जनाब शौकत दा शौकत साहब दू चार लेना क्या सोनी वाली कहलाओ बिस्मिल्लाह मुर्शिद। सर चाबी है मेरे पास लिखा है शौकत दा शौकत दे आ दुश्मन हैदर देख जरा सिम फजा में अली अली
शाबाश हुक्म दी तमील है सैयद, हुक्म दी तमील है। शौकत दा शौकत चार ले लाओ बाबा बिस्मिल्लाह। शौकत दा शौकत आज दुश्मन है दर देख जरा, हर सिमत फजा में अली अली, प्यारों के लिए प्यारी प्यारी गुलजेब हवा में अली अली। हुण जेड़ा पिक्चर आवे ओंदा मेरे नाल वास्ते कोई ने। शौकत दा शौकत साहब ने किया दुश्मन है दर देख जरा, हर सिमत फजा में अली अली, प्यारों के लिए प्यारी प्यारी गुलजेब हवा में अली अली। उन्हा के कौन अली घर अलफ सलो इंसान अली पे से कामिल बुरहान, तेसे तत्हीर की जान अली, से सगलैन की शान अली, हर मख्फी बात का राज अली, और जीम से पाक जवाज अली, मकदूर अली, तकदीर अली, है से हक की तस्वीर अली, कैसे खत्मुल करार अली, और खालिक का शाहकार अली, शहजादा हुस्न जमाल अली, रे से रहबर फिलहाल। मेरा सीन से है साकी भी अली, और शीन से है शाफी भी अली, है साथ से सादिक जिक्र अली, और जात से जामिल फिक्र अली, ता से तरफैल में नूर अली, जात से पुर नूर जहूर अली, रुतबा है खुदा के वली का अली, और ऐन से नाम अली का, जेड़े सुम गए हो तादा मुकद्दर है, रुतबा है खुदा के वली का अली, और ऐन से नाम अली का अली, है गैन से पाक गनी भी अली, फैसे फजले रबी भी अली, मेरा काफ से काबा अली अली, और क्याफ से काबा अली अली, गरलाम से पूछो क्या है अली, लौला की पाक फिजा है अली, है बीम से शान माँ भी अली, और मन कुन तो मौला भी अली, है नून से नूर खुदा भी अली, वाओ से वजहुल्ला पीर अली, सुन लो ऐनुल्ला पीर अली, और ये सैयदुल्ला पीर आयो मेरा अल्लाह, और ये सैयदुल्ला, बस आखिरी बात हो गया फजाइल में रही सदा, और ये सैयदुल्ला फिर अली, ओपे फरमेदन आकाए अबू जर अली अली, मौलाए कंबर अली अली, नबियों से बेहतर अली अली, वलियों से बरतर अली अली, मेरी आंख का तारा अली अली, हम सब ने पुकारा, भूलो तो सहारा, भटको तो किनारा, मेरे नाल सोदी कोई नहीं, तुसी सोदी बनना, भूलो तो सहारा, आकाए कंबर, मौलाए अबू जर, नबियों का सहारा, फूलों की चटक में तुझी उन चुप करने से जुमला आखिरी सुनो, आका है कंबर अली अली, मौलाए अबूजर अली अली, नबियों से बेहतर अली अली, वलियों से बरतर अली अली, भूलो तो सहारा अली अली, भटको तो किनारा अली अली, हम सब का प्यारा अली अली, हम सब ने पुकारा अली अली, फूलों की चटक में अली अली, कलजियों की चटक में अली अली, गुंचों ने पुकारा अली अली, हम सब का मौला, गल मुकेदा भी आकीदा तेरा अपना, मिजाज तेरा अपना, दुश्मन अली तू कब्र के बाहर जो कर ले, तेरी कब्र के अंदर अली। जेड़े मुस्लिम दे फजाइल सुनदा पिया में ईद आली रात इंदे पुत्र कातिल दे अगू हाथ जोड़ दे, बहुत लंबा पढ़ गया, एक तमही दोस्तों बाद दो गए इंबर बजुर्गों के हवाले। सैयदा दा दुआ मंगी करो, शाला ईद आली रात कहीं माँ दे निक्के पुत्र ना निकले, इतू लाहौर दूर कोई नहीं, मेरा दिल ले भी आज लाहौर आली मलका दे पुत्रा दी गुरबत ते दो बहन सुना। सैयद कायनात ते पंज वड्डे मजलूमा दी मजलूमियत दीवारे से रुपया दी या जोड़े, बस इया गल ते वैन केड़े वड्डे पंज मजलूम, पहला हुसैन दी चार साल दी बुढ़ी दी सकीना, तुसा समझाना ही गल मातमियो, पंज मजलूमा दी मजलूमियत ते वारिस हैं, पहला केनी मजलूमियत ते वारिस हैं जनाब सकीना दी, सकीना दी केड़ी मजलूमियत मिंबर ते दाकर पड़दे, बाबा आरिफ शाह जी जे कोई सैयद आए बैठे ते मैं को माफ़ी दे सो, ये लोग है ना करबला तू कूफा, कूफा तू घिन के शाम तक, बुखारी जैन सिपाही दा जिथे दिल आख्या हुसैन दी धी नूं तमाचा मरे रहा, लाया कुरान मेरे सिर ते रख, करबला तू कूफा, कूफा तू शाम, जड़ा हाय करण दी निगल ते टोराए, इस पूरे सफर च जितने तमाचे फौजियां हुसैन दी धी कुमारे ने हिक रात च डुहां को हारे सुमारे, वाह भाई वाह, कोई ता आया बैठो सी निकी औलाद अल्लाह, कोई ता आया बैठो सी हाय करण दी निया ते दूजा केदी मजलूमियत ते वारिस हैं जी नौकरा बिस्मिल्लाह, जितने तमाचे हुसैन दी धी को भेजन शिमर मारे, डुहां को हिक रात च हारे सुमारे, दूजा केनी मजलूमियत ते वारिस हैं बुजुर्गो, दूजा जनाब सज्जाद दे दुखां दे वारिस हैं, केड़े दुख हैं मेरे इमाम दे, ये ना जिथे जेड़े सिपाही दा दिल करिया, कंड तू चोला चा चावे ना, ताजियाना चा चावे ना, पढ़ना चारी वजह ताजियाना ही ओ चेंदे हन जिंदे उत्ते लूहे दियां तारां लग्गिया होया,
ताजियाना चाह के आके सजाद दी कंड ते जुल्म दिया सत्रह लिख दिया ने सैयद दादा दो अलमा दे दरमियान च खड़ा मिंबर दी कसम है जितने ताजियाने जनाब सजाद को सफर च लगे ना एक रात च दुहा सैदा को बद के थंबे नाल हारे सवारे ने वाह भाई वाह बलावन यार बलावन यार त्रीजा के नी मजलूम के वारिस हैं तजीरा सतवें इमाम दे रुखा दे वारिस हैं केड़े दुख हैं मूसा कादम दे ये दुख है ना जो चौदह साल दी औखी कैद जितने दुख चौदह साल सतवें इमाम डिठे एक रात दुहा डिठे वाह भाई वाह बलो यार मिन्नत नहीं किसी की मसाए बेजे दिल दुखे वो बंदा है करे चौथा कहते दुखा दे वारिस हैं चौथा हुसैन मजलूम के दुखा दे वारिस हैं केड़े दुख हैं हुसैन दे यो दुख है ना जो खुंडे खंजर नाल शहीद थे हुसैन ही खुंडे खंजर नाल जिबा थे ये खुंडे खंजर नाल शहीद थे गल लिया उस तो बाद वेण पिया करना पंजवा केंदी मजलूमियत के वारिस हैं पंजवा हसन अमीर के दुखा दे वारिस हैं हसन दे केड़े दुख हैं ओ बुजुर्गो जितने मातमे बैठो ये दुख है ना मेरे मौला दे जनाजे च तीर लगे जितने तीर पुछ उल मामा को किताबा पढ़ तहकीक कर हसन दे मैया ते च लगे लुहा बिरावा दे मैया ते च हारे संवारे मुक गई नौकरी ईद आली रात लाहौर आली सैन धियां कुसार के दे वंजो मामे को ईद दी मुबारक दे फड़दा हार जाकर ठीक है खरे तो वखरी वखरी है मुबारक ते बदले फड़ा मामा बुर केंदा आखे इनकार कर छुड़ा यमनी दुरवांदा आखे इनकार कर छुड़ा जे मामे दे कदमा ते हाथ रख के कह मामा ना बुर के चाहि दे ना दूर मग दे अकबर ते असगर दा सदका ईद ते विछड़े भिरा मिला मातम दी नियत ते टुर ते जरूर खरे ते मिल सी टुर पियां सही आजादियां उठा आया जी तो हुसैन मुसल्ला इबादत ते बैठा हा ओ हैदी मस्जिद शिया सुनी छोटे वडे जड़े लाहौर वाली बीबी दे पुत्रां दी हुरबत ते हाय कर सकदे हो आके दूहे धियां इवे सामने खड़ के नासिब शाह जी शरीफां को पुत्रां नालों धियां नाल ज्यादा प्यार होवे इस तरीके नाल मत्थे ते हाथ रख के पिया दिन मामा ईद दी मुबारक होवी तड़पे सकीना दा बाबा हां अल्लाह के पे फरमाए मुबारक ते बदले बुर के चाहिदे न दूर घेन देवा वड्डी सैयदादी चुप रही है निकी हाथ जोड़ के देना बुर के चाहिदे न दूर ही ईद ते निखड़े भिरा मिला वाह भाई वाह वाह भाई वाह वाह बस या गल वेण सही आता तो भिरा मिले ना लेकिन मेरे सवाल का जवाब दो मामा हुक्म कर ये दसो आज रात तुहाडी बेवा माँ मेरी बेवा भेण ईद की दी है या कोई ना जड़े वाले पूछे ना तुहाडी माँ ईद की दी है या कोई ना वड्डी सैयदा दी चुप रही है निक्की मिट्टी ते बह गई है बुक मिट्टी दा बार के सारे चला वैसी मामे दे सामने बह के मातम करके जड़ी गल की जैसे वैन सुड़ावा हकल मार के रो रो के बैठी आदिए मामा जमाने दा इमाम इंसाफ नीवी कीता सैयदा दे कीवे मेरी बछड़ी मातम करके आदिए मामा न रोआ क्या ईद हो दिए ओ बेवार सादी आए मामा ने कसाले आदिन जे भर सकदा है ओ साडे खैमे जुल साडी मादा बच्चा ले महाल अगली गल तेरे अकीदे ते मातम दे ला दिए मर्जी तेरी अपनी है मातम करके आदि खड़िए वदी चुम दिए चोले हायो पुत्रा दे कडाले दिए हा दे नाले उगो खाब आया ओ मेरे पुत्रा दे रुख सारा दा शाबाश शाबाश लाहौर आली किसे दा मोहताज ना करी ओ निक्की औलाद आले सैयदादी आदि मामा बिरा मिला मेरा इमाम आदे मिले ना लेकिन सबर करे सो कदमा ते आतरा किया दे मामा तय जे इमाम दे धियाए जरूर सबर करे सो सैन डोंगलियां दराज की दिए ओ जितने बंदे मुसैब गए हो आज अल्लाह तो लाए जावे ਤੁਸੀਂ ਵੰਜ ਕੇ ਵੇਖੋ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਦੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਬੜੀਆਂ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਾ ਸੈਯਦਾਦਾ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਸੈਦਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਰਸੀਏ ਹਾਰ ਇਸ ਤਮਾਸ਼ੇ ਮਰੇ ਦਾ ਖੜਾ ਹੈ ਦੋਏ ਸੈਯਦ ਮਿੰਤਾ ਕਰੇ ਦੇ ਖੜੇ ਹਨ ਹੁਸੈਨ ਉਂਗਲੀਆਂ ਦਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਦਾਂ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਡਿੱਠੀਏ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਡਾਏ ਪਈਏ ਮੰਜ਼ਰ ਕਿਹੜਾ ਵਾਂਦੇ ਦਰਿਆ ਦੀ ਮਾਰ ਤੇ ਵਾਲਾ ਚ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਤਮਾਸ਼ੇ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਚੋਲੇ ਲਾਓ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਨਿੱਕਾ ਸੈਯਦ ਮਿੰਨਤ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਖੜੇ ਸਾਡੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀ ਤੇ ਰਹਿਮ ਚਾ ਕਰ ਤੇ ਖੁਦੇ ਦੇ ਨੇ ਕਸਲਾਏ ਕਿਹੜੀ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਜੁਲ ਵਿੱਚ ਸਾਕੋ ਓ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ
तेरी पूरी होसी मन शायर रो रो के आधा खड़े आज कतल न करवा आधे आज कतल न करवा मातमी ओ कया माता मन जरा निकी सैयद आदि मामे दे फेरा ते झाड़ पइए मातम कर के पइया दिए रब दा ना जे हाथ इथे रखी असा मुद्दा ते सिख दी मां नु सडियो ओ जितने मातमी है बैठो इवे आईए जिवे झकलो पानी आंदा है मां दे फेरा ते झाड़ पइए मातम कर के आ दिया मां जिन्ना पुत्रा जावो ओ तंग तड़िया है मां तेरा देख के दिल नहीं आयो सादा आज देख तो सही वो है वो ईद दे दी अते हाल जो है पुत्रा दा रो के आधे पाए टूट देन वाल आधे पाए टूट देन वाल जी बिस्मिल्लाह नौकरा आखिरी जुमला जिंदगी दा कोई पता नहीं है जितने मुकानी है बैठे हो सर चा मेरे पास वेख जुमले छोटा जनाजा पढ़े ना खड़ा है मिंबर दी कसम में बीबी आदि इमाम हवा नु हुक्म दे मैं पुत्र नाल गल करे दिया वत तड़पिए ते रो रो के आदि खड़ी है कार नाल कला मैं तू अमड़ी दे मंग मौत तो मोहलत एक लादा सैना दिए घर बोली वो सैया दी आवाज आ दिए बगैर कन करवाज मैन मां मिलना गई है वत माल पास रिठाए